प्राणायाम नहीं है, जी। इट इज अ हाइजीनिक टेक्निक, इट इज हाइजीन, कि आपके शरीर के साइनसेस, ये टॉक्सिन्स को आपको हटाना है, ओके। क्योंकि वो हमेशा अफेक्ट करते हैं। आप पोल्यूशन में रहते हो, आप क्या क्या, सिर ठंडा हो गया, साइनसेस इरिटेट हो गए, आप रोए, साइनसेस इरिटेट हो गए, जी। इमोशनल बांध के रखा, साइनसेस इरिटेट, तो वो होता ही, वेदर चेंज हुआ, साइनसेस इरिटेट हो गए। तो ये पूरा ये जो एरिया है हमारा फेस, जिसको कपाल कहते हैं, उसको क्लीन करना दिन में 2-3 बार